अस्सलामुअलैकुम। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने नाम से कैसे लिंकटोन बना सकते हैं। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आपने सबसे पहले इस वेबसाइट को ओपन कर लेना। मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। ये आप देख सकते हैं। आपने सबसे पहले यहाँ पर लैंग्वेज भी सिलेक्ट कर लिया। आपने कौन सी लैंग्वेज में करनी है ये आप देख सकते हैं। हमने इंग्लिश में करनी है, तो आपने सबसे पहले माई लिंकटोन पर चल जाना है। यहाँ पर अलाउ पर क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पर आपने ये प्लस पर क्लिक कर देना है। ये आप देख सकते हैं। यहाँ पर आपने अपना नाम इंटर करना है, जो सा भी आपने लेना है। जैसे अब मैं कर देता हूँ अपना नाम इंटर साद। अब यहाँ पर आपने अपनी एक एड्रेस सेलेक्ट कर लेनी, तो उसने आपको क्या कहना है। यहाँ पर मैं मिनिस्टर लिख देता हूँ। फिर यहाँ पर आपने ये सिलेक्ट कर लेना है, यहाँ पर क्या वो आपको कहें। फिर आपने बाद में नीचे आ जाना है। यहाँ पर वॉल्यूम सेलेक्ट कर लेना है। आपने अपनी वॉइस सेलेक्ट कर लेनी है, मेल या फीमेल। यहाँ पर आप क्या मर्ज़ी सेलेक्ट कर सकते हैं, म्यूज़िक सेलेक्ट कर सकते हैं, तो आपने यहाँ पर चेक कर सकते हैं। फिर यहाँ इसे आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। मैं आपको ये डाउनलोड कर दिखा देता हूँ ये कैसे डाउनलोड हुई है। फिर आप भी ऐसे अपनी मर्ज़ी से डाउनलोड कर सकते हैं, जो से भी आपको चाहिए होगी। अब मैंने ये एक डाउनलोड कर लिया, मैं आपको ये चेक करा देता हूँ। Mr. Saad, your phone is ringing. Please answer the phone. ये देखिए, ऐसे आप अपनी भी कोई भी बना सकते हैं वीडियो, ये आप देख सकते हैं। ऐसे आप यहाँ से ये सभी सिलेक्ट कर सकते हैं। आई होप आपको ये मेरी छोटी सी वीडियो अच्छी लगी होगी। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर लें। अल्लाह हाफिज़। मिलते हैं अगली वीडियो में।